जी व्यूअर्स, अभी हम आए हैं यहाँ मिल्टन स्पोर्ट्स सेंटर, टोरंटो के सबर्ब में मिल्टन एक जो है उस एरिया उसका स्पोर्ट्स सेंटर बड़ा ज़बरदस्त, यहाँ पे वॉलीबॉल और सब चल रहा है। तो आज हमारे जो ग्रुप है उसमें यंग किड्स वर्सेस उनके अब्बा ग्रुप गेम हो रहा है वॉलीबॉल का। तो अब जाके उसको थोड़ा सा देखते हैं क्या हो रहा है, कैसा चल रहा है, और आपको कवरेज दिखाते हैं उसकी। चलो फिर जी, क्या कह रहे हैं आप? You don't want to record me. That's true. क्या हो भाई, यहाँ काम हो रहा है? खेलने नहीं है? कॉल पे है। अच्छा अच्छा। तो दोस्तों ये हो रहा है गेम डालना नहीं यार यहाँ पे बच्चों और अब्बाओं के साथ। हाँ ओके ओके। ये है सब, ये अब्बाओं की टीम। अस्सलाम वालेकुम। बस ठीक ठाक लगा, शक्ल कैसे? बस यार लगा। Sorry bro, I couldn't come down. हाँ यार बहुत अरसा हो गया, I haven't seen you in a while. I know. और ये कौन क्या बेटा? Are you sure? चलो यार अब ऐसा यार बहुत वाली भी मैं देख रहा हूँ। अच्छा ज़बरदस्त यार। अभी बिजी इतना हो गया मैं कि आई एम नॉट एबल टू एक्चुअली कॉन्सेंट्रेट, लेकिन अब मैं दोबारा से टाइम निकालूंगा इंशाल्लाह, क्योंकि आई हैड सम गुड रिस्पांस। वाला नहीं देखा था, आई थिंक यू वर लाइक, आई थिंक राइट बिफोर यू सोल्ड योर। हाँ सो दैट वन आई मिस्ड। नहीं सब जीरो। कब बॉय ले अरे अब दूसरी तरफ यार सही आना तो होता यार। ड्राइव करके आए यार। यार द नेट। नो 14 पे होगा बाय चू। अब देखो तुम लोग। ओ ये अब्बाओं का एक पॉइंट हो गया। क्या कौन जीता भाई? अच्छा अब्बा जीत गए। यार क्या तुम लोगों को क्या बच्चों का पॉइंट। फाइव 13। ये व्यूअर्स बहुत शदीद बारिश शुरू हो गई है। आई डोंट नो कि यू कैन हियर मी। इधर गेम रोकना पड़ा, हम लोग यहाँ पे सब खड़े हुए। एक बंदे को भेजा गाड़ी लेने के लिए।